चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन पे आ चुके हैं। आज हम ट्रैवल कर रहे हैं वंदे भारत फ्रॉम चंडीगढ़ टू जयपुर। पेंट्री एरिया और एक कोच में केसेस और ये आपका कुछ इस तरह से ट्रेनिंग हो रही है। ट्रेन की कूलिंग बहुत अच्छी है। चेयर कार है, एग्जीक्यूटिव कार है। सो अगर चेयर कार है तो यहाँ पे B+2 की सेटिंग होती है। दिस इज द वॉशरूम। ये सब हैंड ड्रायर, फ्लश, टिश्यू पेपर्स, and washroom. Sister, again the same replica. This is so.